नहीं, नॉइजी नेबर्स पसंद नहीं है। इस छोटे से चूहे को भी नहीं थे जो एक सुपर खर्राटे लेने वाले बैल के बगल में रहता था। चलो देखते हैं क्या होता है। तो हमारा चूहा अपने आरामदायक बिल में खुशी खुशी रहता था, सिवाय एक बड़ी प्रॉब्लम के बगल वाला बैल बिजली कड़कने जैसी खर्राटे लेता था। एक दिन तंग आकर और शैतानी में चूहा दबे पांव गया और चॉम्प बैल की नाक काट ली। आउच! बैल गुस्से में उठा और चूहे का पीछा किया, लेकिन वूश! चूहा अपने बिल में घुस गया। बैल ने अपने सींगों से बिल को तोड़ने की कोशिश की, लेकिन उसे सिर्फ सिर दर्द हुआ। चूहे ने आंख मारी। ताकत से सब कुछ हल नहीं होता। बैल को आखिरकार समझ आया, दिमाग भी ताकत जितना ही जरूरी है। याद रखना, छोटे से छोटा भी सबसे ताकतवर को एक बड़ा सबक सिखा सकता है।